वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम असद अली है, मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट। असद अली, एक सवाल भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि इन पेज किस तरह का सॉफ्टवेयर है? उर्दू लिखने का सॉफ्टवेयर। उर्दू लिखने का। ठीक है जी बेटा, आप स्टार्ट करें अपनी टाइपिंग। वेरी गुड। यस बेटा, वेरी गुड, वेरी वेरी गुड। ये है जी 61। वेरी गुड असद बेटा, 61 आपका स्कोर है। इस हिसाब से आपके 25/25 नंबर पूरे बनते हैं। ठीक है जी, थैंक यू।